हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल किट्टू के फंडे। तो आज 23 नवंबर 2022 को जो है HPSSC ने रिज़ल्ट डिक्लेयर किया है टाइपिंग स्किल टेस्ट का, जो कि था हमारा क्लर्क की पोस्ट के लिए। पोस्ट कोड था 962। इसमें 82 पोस्ट्स, और इसका जो टाइपिंग स्किल टेस्ट हुआ था वो हमारा हुआ था 1 से 5 नवंबर 2022 को। रिसेंटली ही ये एग्ज़ाम हुआ है। तो और इसमें आउट ऑफ 897 जो कैंडिडेट्स थे, उसमें से 793 कैंडिडेट्स थे वो टाइपिंग स्किल टेस्ट में आए थे, और बाकी एब्सेंट थे। उसमें से 449 कैंडिडेट्स जो है उन्हीं ने जो इंग्लिश या हिंदी में टाइपिंग स्किल टेस्ट था, ईदर लैंग्वेज थी कोई भी इनमें से एक, उसको जो है वो क्वालिफाई किया है। और 1:3 की रेशो में जो है इन 449 कैंडिडेट्स में से 265 कैंडिडेट्स को ही जो है वो शॉर्ट लिस्ट आगे किया गया है, प्रोविजनली शॉर्ट लिस्ट किया है फॉर फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस, जो कि है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो ये हैं इन कैंडिडेट्स के रोल नंबर, ये हैं 265 हमारे कैंडिडेट्स। तो इस लिस्ट में आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। इसका PDF लिंक जो है आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम चैनल जो है वो किट्टू के फंडे ज्वाइन करना पड़ेगा। और इसका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस है उसकी डेट दे दी गई है 1 to 3 दिसंबर 2022 को। HPSSC के ऑफिस में होगी यहाँ पे ये, वहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और इसके लिए आपको जो है अपने नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो लेके आने हैं इसके साथ। तो और साथ ही आज जो है वो HPSSC ने जो है 4 पोस्टों का जो है, जो जिनके रिटन एग्ज़ाम हुए थे उनकी प्रोविजनल आंसर कीज़ भी जो है, एक है वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर मैकेनिस्ट पोस्ट कोड 993, और हमारी वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर पोस्ट कोड था एक हमारा 991 जो था हमारा वेल्डिंग के लिए। एक था जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर का पोस्ट कोड है हमारा 1001, और साथ ही है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट्स का जो है वो है हमारा पोस्ट कोड 996। तो इन 4 पोस्टों का जो रिटन एग्ज़ाम था उसकी जो है वो प्रोविज़नल की आंसर की भी दे रखी है। उसका लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें, और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।